أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصل يا ربي على محمد وآله الطيبين الطاهرين اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم وعجل لوليك الفرج يا كريم واجعل فرجنا بفرجه يا أرحم الراحمين توكلت على الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير آمين يا رب العالمين. عزيزان علم الكلام ہم اس سلسلے میں قضاء و قدر کے صحیح معنی کے موضوع پہ بات کر رہے تھے پچھلے درس میں اور یہ بات جاری ہے. ہم نے کہا کہ جو قضاء و قدر ہے تو قضاء و قدر کے صحیح معنی ہمیشہ ذہن میں رکھنے چاہیے تاکہ آدمی غلط فہمی کا شکار نہ ہو جائے. قضاء و قدر, قضاء و قدر, ہم نے کہا ایک لفظ قضاء ہے اور ایک لفظ قدر ہے, اور جو قضاء ہے یہ اس کے معنی ہیں وہ حتمی حکم, حتمی حتمی حق, حتمی ایک حتمی حکم, اور یہ اللہ کا فعل ہے, اللہ کا کام ہے, اور یہ اللہ کا کام جو ہے اس میں رجوع نہیں ہے, رجوع نہیں یعنی اس میں تبدیلی نہیں ہوتی ہے. جب اللہ کا حکم جاری ہوتا ہے تو تبدیلی نہیں ہوتی ہے, اس کو قضاء کہتے ہیں, قضاء الہی. تو یہ کب آتا ہے, یہ کب یعنی عمل میں آتا ہے, یہ تب عمل میں آتا ہے جب قدر کے, قدر کیا ہے اس کے مقابلے میں, قدر اس کے مقابلے میں معلولات کا نظم ہے. علل و معلومات, کاز افیکٹ ریلیشن جو ہے, کاز افیکٹ ریلیشن کا پورا سسٹم جو ہے وہ قدر ہے, اور یہ کاز افیکٹ ریلیشن شپ جو ہیں ان میں جب کہ علتیں تمام ہو جائیں, اچھی طرح سے سمجھ لیں, علتیں سب کی سب جب پوری ہو جائیں تو ایک معلول وجود میں آتا ہے. معلول جو ہے علتیں سب, علت کی جمع, علتیں جب پوری ہو جائیں مکمل ہو جائیں تو پھر اس کا معلول جو ہے وہ وجود میں آ جاتا ہے, پیدا ہو جاتا ہے, اور جب یہ پیدا ہو جاتا ہے وجود میں آتا ہے تو اس وقت اسی کو ہم کہتے ہیں قضاء, پھر قضاء لاگو ہو جاتا ہے. گویا قضاء جو ہے وہ آخری حکم ہے اللہ کا جو کہ معلولات عوامل پورے فیکٹر جب مکمل ہو جائے تو پھر نتیجہ جب واجب بن جاتا ہے اسی نتیجے کو ہم کہتے ہیں قضاء. گویا قضاء جو ہے, قضاء آخری حکم ہے, اور اس کے پہلے علت و معلولات کا جو سسٹم ہے وہ کام میں آنا چاہیے, علتیں پوری ہونی چاہیے, تو علتیں پوری ہونے کے بعد معلول وجود میں آتا ہے, اور وہ معلول ہے انسان, اللہ کا حکم آخری حتمی حکم, حتمی حکم جس کو ہم قضاء کہتے ہیں. تو قضاء انجام ہے, نتیجہ کیا نکلا ہمارے لیے, ہمارے لیے نتیجہ نکلا کہ ابتدا میں علتیں ہیں, علتیں ایک ایک کر کے جمع ہوتی رہتی ہیں, اور جب جمع ہوتی رہی آخر پہ, اس کے آخر پہ پھر آتا ہے معلول, اور معلول وہی قضاء ہے. دوسرے لفظ میں ہم کہیں گے یہ سلسلہ جو ہے, یہ سلسلہ تقدیر کا سلسلہ جو ہے, یہ ایک مجرد, مجرد یعنی واحد, ایک واحد مسئلہ نہیں ہے. تقدیر مجرد نہیں ہے,
मुजरद नहीं, मुजरद यानी वाहिद, एक वाहिद चीज नहीं है बल्कि एक सिलसिला होता है। और सिलसिले में जब इल्लतें असबाब एक एक करके मयसर होते हैं, फराहम होते हैं, तो फिर आखिर पर उन असबाब के आखिर पर मुसबब आ जाता है। मुसबब असबाब, असबाब इला लेने असबाब, असबाब एक एक करके जमा होते गए और आखिर पर मुसबब वजूद में आता है। मुसबब असबाब, मुसबब असबाब, मुसबबात, मुसबब जो इन असबाब का नतीजा निकलता है वो आखिर पर आ जाता है। और जब आखिर पर आ जाता है फिर उसमें रुजू नहीं होता है और उसी को कज़ा कहते हैं। दूसरे लफ्ज़ों में ये चीज़ जो है ये महसूल है, अल्लाह की खालिकियत जो है, अल्लाह की खालिकियत, खालिकियत की बुनियाद पर इल्लालु मालूलात का एक सिस्टम, चेन, एक चेन एक के बाद एक, एक के बाद एक। तो इस सिस्टम, इस खालिकियत जो है इसका जो हुसूल है, महसूल है, वो कज़ा है, महसूल। महसूल जैसे हम यूं कहेंगे कि एक किसान जो होता है वो साल भर मेहनत करता है, बहुत सारे काम करता है, ज़मीन मुंतखब करता है कौन सी ज़मीन ज़रखीज़ है, उसके बाद बीज होता है वो बीज बो लेता है। किस जमीन में बीज बोलेगा? पत्थरों में नहीं बोलेगा, बोएगा रेत में तो नहीं बोएगा, जमीन तलाश करता है, जमीन सॉइल। और ये सॉइल अगर उसको मालूम हुआ कि ये ज़रखीज़ है तो उस सॉइल को तैयार करता है, उसमें हल जोतता है ट्रैक्टर गा के या बैलों की जोड़ी और हल एक, और उसको तैयार करता है उस जमीन को। जब जमीन तैयार हुई सॉफ्ट नरम बना के अलग अलग करके फिर उसमें बीज बोता है, और वो बीज फिर ज़मीन के थोड़ा एक परत नीचे चला जाना चाहिए। पहली चीज़, पहला सबब। दूसरा सबब जो है वो सबब ये है कि प्रॉपर टेम्परेचर होना चाहिए, एक नमी होनी चाहिए, मॉइस्चर। ये ज़मीन जो है इसमें थोड़ी सी नमी होनी चाहिए, बहुत ज़्यादा पानी नहीं बल्कि थोड़ी सी नमी होनी चाहिए। और उसके बाद मुवाफिक टेम्परेचर, मुवाफिक टेम्परेचर जब होगा उस मुवाफिक टेम्परेचर में से ये सीड जो होता है, बीज जो होता है, ये जर्मिनेट होता है, ज़मीन से निकल के इसकी कोंपल एक निकलती है और कोंपल धीरे धीरे बढ़ती जाती है, शाखें पत्ते वगैरह वगैरह, और फिर उसे फसल तैयार होती है धीरे धीरे। एक वक्त आता है 5-6 महीने के बाद या 3-4 महीने के बाद जबकि फसल पक जाती है और ये महसूल है। महसूल किसके लिए है? उस ज़मींदार के लिए, किसान के लिए महसूल है। पहले वाली सब की चीज़ें जो है वो उसके इल्लतु मालूलात हैं, यानी वो कदर है, कदर। और जो आखिर पर, आखिर पर जो वो महसूल मिलता है, महसूल, महसूल खालिकियत, ये सब चीज़ें खालिकियत, ये सब चीज़ें अल्लाह ने रखी हैं इसमें, कदर। और महसूल बाद में आखिर के वो वक्त आता है खिजान का और वो फसल कटाई का ज़माना आता है तो फसल काटता है, कई चीज़ें उससे मिलती हैं। अगर शाली की फसल हुई, शाली के दाने मिलते हैं, शाली के दाने मिलने के बाद उसके अलावा घास मिलती है वगैरह वगैरह चीज़ें मिलती हैं और वो मुख्तलिफ कामों में आती हैं। तो ये एक सिस्टम है, इसी को कज़ा व कदर कहते हैं, दोनों चीज़ें मिल मिल के। उस जो हमने मिसाल दी थी उस बीमार की, उस बीमार की मिसाल दी, यहाँ इन ये जो है ना, ये इल्लल, सब के सब इल्लल पूरे होने चाहिए। हम अक्सर साइंस के लफ्ज़ों में हम कहते हैं, हम क्या कहते हैं, यानी फेवरेबल एटमॉस्फेयर, हम कहते हैं जब फेवरेबल एटमॉस्फेयर मिलेगा तो बीज उगाएगा। फेवरेबल एटमॉस्फेयर में क्या क्या आता है? ये सब चीज़ें आती हैं, ज़मीन नंबर एक, नंबर दो उसकी आमादगी तैयार करना, नंबर तीन मॉइस्चर, नंबर चार अप्रोप्रिएट टेम्परेचर। ज़्यादा टेम्परेचर हो जाएगा ज़मीन खुशक हो जाएगी, बीज जल जाता है, खाली पानी ही पानी हो जाएगा तो बीज क्या हो जाता है उसमें कि फर्मेंटेशन हो जाती है, वो ख़राब हो जाता है बजाय इसके कि उगाने से। तो ये फेवरेबल जो चीज़ें होती हैं ये इसके लिए मालूलात की तीसरी चीज़ होती है। और फिर एक वक्त, बाद में एक वक्त आता है, कितना टाइम, किस टाइम पर जर्मिनेट होता है बीज, फिर धीरे धीरे उगता उगता जाता है
उसकी मुख्तलिफ शाखें निकलती हैं, वक्त गुजरता जाता है, दो तीन महीने के बाद कहीं जाके ज़मींदार जो है वो फसल काटता है, सही है कि नहीं। इसी तरह उस बीमार के बारे में जिसकी मिसाल पिछले दर्स में दी थी कि किसी न किसी वजह से उसके बॉडी में कोई एक बीमारी पैदा हो गई, अब उस बीमारी के सिलसिले में उसको महसूस हुआ, जो ही उसे रेस्टलेसनेस पैदा हो गई, तब तक उसे महसूस नहीं होता मुझे कोई बीमारी है, मैं बीमार हूँ, जब तक ना कोई ना कोई अलामतें पैदा हो जाएं और उसे रेस्टलेसनेस पैदा हो जाए और एक दर्द कहीं ना कहीं महसूस हो जाए, तो दर्द अलामत है, दर्द नहीं है, दर्द अलामत है, पेन अलामत है किस चीज़ की, मर्ज़ की। और फिर अगली चीज़ क्या है, डॉक्टर के पास जाना, तबीब के पास जाना, तबीब के पास क्या करने जाना है, डायग्नोसिस के लिए कि देखा जाए क्या बात है, और कहीं ना कहीं है बदन में प्रॉब्लम, वो बदन में प्रॉब्लम जो है डायग्नोज करके डॉक्टर उसे बताता है ऐसी बात है, और फिर डॉक्टर ही उसको सजेस्ट करना है दवाएं ले लो, या ये कि कुछ देर के लिए दवाई ले लो, बाद में जराही की ज़रूरत है, ऑपरेशन की, सर्जरी की ज़रूरत है, तो फिर उसके मरीज के ज़िम्मे है, चाहे वो दवाई ले लें या सर्जरी करानी हो तो कराए या नहीं कराए, या अपनी जगह बेवकूफ़ी से कहे कि मुकद्दर में जो लिखा होगा तो लिखा होगा, ठीक है कि नहीं। तो लिहाजा ये चीज़ें नज़र में रखती है, सब इल्लतें हैं, और आखिर पर डिपेंड करता है इंसान के इरादे इख्तियार पर, जिस तरह किसान के लिए इरादे इख्तियार, मुझे बीज बोना है, मेरे पास मुझे ज़मीन तलाश करनी है और मैं बोलूँगा, और इसके बाद जो हासिल है, हासिल महसूल, महसूल खालिकियत, ये सब खालिकियत है, ये इधर वाला हिस्सा खालिकियत है, खालिकियत यानी अल्लाह ने खल्क करने के उसूल फराहम किए हैं, और जब आखिर पे वो उसूल अमल में आ जाएंगे तो महसूल मिलेगा, और यही महसूल कज़ा है। इसी तरह इस मरीज के सिलसिले में ये सब चीज़ें खालिकियत हैं, खालिकियत की बुनियाद पर उसकी बॉडी के अंदर कहीं ना कहीं कुछ बात हो गई, इन्फेक्शन हुआ, या ये कि अपने आज़ा जो है घिस पिट गए, कुछ ना कुछ तो हो गया, और तब जाके नताइज निकल गए बीमारी की सूरत में, और डॉक्टर उसे बताते क्या करना है क्या नहीं करना है। कभी तो लाइलाज बीमारी होती है, कुछ बीमारियां ऐसी हैं किसी एक वक्त में लाइलाज होती हैं, जब तक ना तहकीक के ज़रिए से उनका इलाज दरियाफ्त किया जाए, समझ गए ना। तो ये कज़ा व कदर का मसला है, आखिर पर जो हासिल होगा या तो मौत होगी या शफा होगी, दो ही चीज़ें हैं, कोई और चीज़ नहीं है। तो वो चीज़ जो है आखिरी चीज़, वो चीज़ है कज़ा। अगर उसने इलाज किया, उसके कज़ा में क्या है, कज़ा मौलक रहा, आखिरी हक कज़ा, आखिरी हतमी इंसान की कज़ा क्या है कि मौत है आखिरी चीज़। लेकिन ये कि ये यानी रखी गई है फिलहाल, उसको कज़ाई मौलक कहते हैं, लटकी हुई कज़ा, पता नहीं कब असल में ये मुतलक बनेगी, मुतलकन अब इसको मरना है इस शख्स को, आप समझ रहे मेरी बात। तो ये है कज़ा व कदर के बारे में बुनियादी बातें। तो ये चीज़ें जब हमारी नज़र में नहीं होंगी तो हम गलत तफसीरें निकालते हैं इंसान की, हम कहते हैं इसके मुकद्दर में तकदीर है, इसकी ये कि हमेशा गरीब रहेगा, हमेशा नादार रहेगा, मुफलिस रहेगा, नाकाम रहेगा, ना मुराद रहेगा। हालांकि हम समझते नहीं हैं कि उसके अपने हाथ में भी बहुत कुछ है। तो ये मरीज अगर बैठा रहे, इलाज नहीं करेगा तो मरना यकीनी है, वो भी कज़ा है। अगर इलाज करेगा शफा पाएगा, वो भी यकीनी है, वो भी कज़ा है, वो भी कज़ा है, और ये भी कज़ा है। तो ये चीज़ें हैं। अब ये जो कदर है, तो इसके बारे में, ये कदर के बारे में कुरान की बस दो आयतें बयान करेंगे, खास ज़्यादा नहीं, दो आयतें, ताकि एकदम से समझ आ जाएगा कि ये कज़ा व कदर क्या चीज़ है, कदर क्या चीज़ है, कज़ा क्या चीज़ है। कदर के बारे में दो आयतें, और वो दो आयतें ये सूरह कमर की एक आयत नंबर 49, सूरह कमर आयत नंबर 49 क्या है, इन्ना बेशक हमने, इन्ना बेशक हमने, इस्तिमरार इस्तिमरार, इन्ना कुल शायन, हमने हर चीज़ के लिए, हमने हर चीज़ के, हर चीज़ को या हर चीज़ के लिए, कुल शायन खलकनाहु, हमने खलक किया। लेकिन क्या खलक किया, वैक्यूम में खलक किया,
खलक ना हो, हर चीज़ को बेशक, अल्लाह फरमाता है हर चीज़ को बेशक हमने खलक किया, वैक्यूम में नहीं बल्कि बेकदर, बेकदरेन, एक कदर के साथ, एक मकदार के साथ। दूसरे लफ्ज़ में हम मकदार लफ्ज़ जहन में रखेंगे तो असली मायने समझ में आएंगे, मकदार। और मकदार के लिए दूसरा लफ्ज़ है अंदाज़ा, अंदाज़ा मकदार, अंदाज़ा, अंदाज़ा करना किसी चीज़ का कितना है क्या नहीं है, इससे आपको समझ आएगा ये बेकदर, बेकदर इन क्या मायने हैं। आप ऐसे साइंस के स्टूडेंट्स होने के जानते हैं कि हर चीज़ की प्रॉपर्टीज़ है, और हर चीज़ की जो वो प्रॉपर्टीज़ हैं और उसके बाद मुशख्खसात हैं, तो केमिस्ट्री के बारे में और फिज़िक्स के बारे में जो आप ज़्यादा अच्छी तरह समझ सकते हैं, वही मकदार, वही प्रॉपर्टीज़, वही मुशख्खसात, किस हालत में होगी ये चीज़, तो उसी चीज़ को कदर कहते हैं, और यही ये चीज़ है कदर। और फिर इसके लिए इल्लतें और मालूलात, अगर पानी है, अगर इसको गर्म करेंगे तो किस दर्जे हरारत पर ये बाप में तब्दील होगा, या किस दर्जे हरारत में ये बर्फ़ में तब्दील होगा, यही यही इल्लत और मालूलात हैं कदर के। आप समझे ना, जब तक ना वो बराबर एग्जैक्टली वो टेम्परेचर आ जाए, उस लेवल पर टेम्परेचर आ जाए जिस पर बाप बनना है, तब तक वो बाप नहीं बनेगा। और उस पानी के अंदर अगर हमें डिस्टिलेशन करनी है, डिस्टिलेशन, पानी में इम्प्योरिटीज़ है, गंदगियाँ हैं, कसाफत है, हमें ये दूर करनी है, कैसे करेंगे, हम इसको गर्म करेंगे पानी को, पानी को गर्म करके एक आला इस्तेमाल करेंगे जिसको हम अरकश कहेंगे, अरकश, अरकश इस्तेमाल करेंगे, अरकश, ठीक है ना, जैसे रिटॉर्टिक है, तो फिर उसको गर्म करेंगे, बाप बनता जाएगा, ठंडे पानी से गुजारेंगे, और ठंडे पानी से गुजार के कंडेंसेशन हो जाएगी, कतरे पानी के धीरे धीरे हमें मिलेंगे, और वो सारे पानी का सारा पानी हमें तब्दील हो जाएगा प्योर वाटर में, डिस्टिल्ड वाटर। और जो नीचे रहेगा, जिसमें पानी था बर्तन में, जो नीचे रहेगा वो कसाफतें होंगी, इस तरह से हमने कसाफतें अल्लाह की किसे पानी से। लेकिन ये किस, क्या हमारी कोई खासियत थी, हमारा कोई टेक्निक था, नहीं, अल्लाह ने कदर के जो कवानीन हैं वो मुकरर किए हुए हैं, और यूं ही का हमने इस्तेमाल किया प्रॉपर्टीज़ का, किस लेवल पर ये पानी उबल जाएगा और किस लेवल पर ये फिर कंडेंस होके वापस पानी में तब्दील हो जाएगा, और इस तरह से कसाफतें दूर हो जाएंगी। तो ये है इल्ल असबाब के जो हैं सिलसिला और चेन, इसी को कदर कहते हैं, मकदार, मकदार दो सूरत में, प्रॉपर्टीज़ और मुशख्खसात और कवानीन प्रॉपर्टीज़ के बारे में, कब क्या होगा, इंसान के लिए कितनी देर तक इसकी ज़िंदगी होगी, किन किन चीज़ों से बीमारी लग जाएगी, किन किन चीज़ों से बीमारी दूर होगी, एलियन जो जरासीम होंगे उनके साथ मुकाबला करने के लिए इंसान के खून में होने चाहिए, यहाँ से जरसों में वाइट ब्लड कॉर्पसल्स है ना, RBC और WBC उनके साथ मुकाबला करेंगे, कभी वो कमज़ोर पड़ते हैं तो एक एंटीबायोटिक दवाई दे दीजिए ताकि वो जरसों में जो है फॉरेन बॉडीज़ ख़त्म हो जाएंगे और आदमी शफा पाएगा। ये सब चीज़ें जो हैं ये एक साइंस के तौर पर, एक सिस्टम के तौर पर अल्लाह की खालिकियत का नतीजा पहले से है। अब इस खालिकियत का जो महसूल हमें मिलेगा इस पर अमल करके, वो महसूल जब मिलेगा तो वो कज़ा होगा, शफा आपकी कज़ा है, और कभी इंसान की कज़ा ये है कि मौत है, आप समझ रहे हैं। तो ये बात, ये एक आयत, और दूसरी आयत है सूरह तलाक में से, सूरह तलाक, अत्तलाक, अत्तलाक की तीसरी आयत इब्तिदा में ही क्या है, कद जअलल्लाहु, यकीनन कद जअलल्लाहु, अल्लाह ने बनाया है,
अज्जल्लाहु लिकुल शायन हर चीज़ के लिए, ले कुल शायन हर चीज़ के लिए बनाया है, मुकर्रर किया है, कादरा कादरान कादरा, ये वही तकदीर कदर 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 तकदीर, हर चीज़ के लिए एक कदर मुकर्रर किया है। ये कदर क्या है? ये कदर है उसकी खासियतें, अल्लाह तो असबाब, वो ये सब के सब मसला जो है, सबका सब मसला सिर्फ यही एक चीज़ है और वो है इल्लतो इल्लतो मालूल का सिस्टम, इल्लत को मालूल, इसका एक चेन जो है, चेन जंजीर, पूरी की पूरी जंजीर जो है, इसके सिवा कज़ा व कदर और कुछ है नहीं, और कुछ है नहीं। जब तक ना वो तबई अवामिल मुकम्मल हो जाए, तबई अवामिल जब तक ना मुकम्मल हो जाए, फराहम हो जाए बराबर, तब तक कज़ा वजूद में नहीं आता है। और जब तमाम के तमाम अवामिल पूरे हो जाए, बराबर हो जाए, तो तब कज़ा हमें नतीजे के तौर पर मिलती है, चाहे आर चाहे पार, चाहे इधर चाहे उधर, चाहे शफा चाहे मौत, आप समझना, चाहे वजूद उस चीज़ का चाहे आदम, ख़त्म हो जाएगी दो में से एक चीज़, तो वो बाद में कज़ा बन जाती है। पहली चीज़ जो है वो कादर। लेकिन इस तमाम चीज़ में सबसे बड़ी, सबसे बड़ा सबब, सबसे बड़ी अल्लत कौन सी चीज़ है? इन तमाम इस तमाम सिलसिले में सबसे बड़ी अल्लत जो है वो है इंसान खुद, इंसान का इरादा व इख्तियार। आप देखिए हर जगह हर सूरत में इंसान आपको दिखाई देगा कुछ ना कुछ करते हुए, क्योंकि इंसान कुछ ना कुछ करते हुए, जैसे मैंने मिसाल दी किसान की, मैंने मिसाल दी मरीज़ की, मैंने मिसाल दी हज़रत अली अलैहिस्सलाम की, ये ना मिसालें अपनी ज़िंदगी में भी हम मिसालें तलाश कर सकते हैं रोज़मर्रा, हज़ारों लाखों करोड़ों अरबों मिसालें आप तलाश कर सकते हैं, और मिसालों में हर जगह आपको मिलेगा सबसे बड़ा आमिल जो है, सबसे बड़ा फैक्टर जो है इस कायनात के अंदर, अल्लाह ने मुकर्रर किया हुआ है इंसान को, और इंसान का इरादा और इख्तियार, उसके इरादे और इख्तियार में चीज़ रखी है, वो जो करता है तो करता है। तो लिहाजा जो मगरिब का जो प्रोपेगंडा है इस्लाम के ख़िलाफ़ वो बिल्कुल बातिल है। इंसान के हाथ में सबसे बड़ा फैक्टर तो यही है, हम कैसे कह सकते हैं कि ये इंसान के हाथ में कज़ा व कदर के जो अकीदा है उसने इंसान के हाथ में बस मायूसी और कुनूतियत और नाउमीदी के बगैर कुछ नहीं रखा है, बिल्कुल बातिल अकीदा है। तो ये एक चीज़, इसके आगे हम चलते हैं तो हम देखते हैं फिर कि दो आयतें और जिससे आपको ये कज़ा व कदर का मसला मज़ीद समझ आएगा, दो आयतें और वो है कौमों के नज़ूल, वो क्या नाम है, कौमों के अरूज ज़वाल का मसला, या ये कि कब अजाब आएगा, कब उनको अजाब के बजाय नियामतें मिलेंगी, दो आयतें और, ये दो आयतें नोट कीजिए आगे चलेंगे। एक आयत वलव अन्न, वलव और अगर, वलव अन्न अहलुल कुरा, अहलुल कुरा, अहलुल कुरा बस्ती के लोग अगर, आमनु ईमान लाते, आमनु वत्तकौ और परहेजगार होते, परहेजगार बन जाते, आमनु वत्तकौ परहेजगार होते, लफतहना हम ज़रूर खोल देते, लफतहना अलैहिम उन पर खोल देते, क्या खोल देते, बरकातें बरकात के दरवाजे, बरकातें मिन समाई वाला आसमान से भी और ज़मीन से भी उन पे बरकात के दरवाजे खुल जाते हैं, मिन समाए वाला लेकिन वलाकिन, वलाकिन लेकिन उन्हें क्या किया, वलाकिन
कज़बू, हमारे पैगंबरों को झुठलाया, कज़बू, तो हमने क्या किया, फ़अख़ज़नाहुम, फिर हमने उनको पकड़ लिया, यानी अज़ाब उन पे नाजिल किया, फ़अख़ज़नाहुम बिमा कानू यक्सिबून, इस वजह से कि जो कुछ वो करते थे यानी ये झुठलाना पैगंबर का, बिमा कानू यक्सिबून, ये सूरह आराफ की 95वीं आयत, आराफ की 95वीं आयत, 95वीं 95th वर्स। दो चीज़ें, अगर आप ईमान लाते उन लोगों से अहले कुरान के साथ और मुत्तकी बनते तो नतीजा क्या निकलता है, बरकात के आसमान और ज़मीन से बरकात के दरवाजे आप पर खुल जाते हैं। लेकिन उन्होंने क्या किया, वो लेकिन कब जबू, लेकिन उन्होंने झुठलाया, यानी उनका काम जो था वो उलट था, यहाँ ये था कि ईमान लाते, यहाँ ये कि कज़बू, तो उसके बदले में उनको क्या मिल गया, बरकात के बदले में फ़ख़ज़ना, हम उनको पकड़ में लिया, यानी अज़ाब उन पे किया, किस किया अज़ाब उन पे, बेमा कानु यक्सिबून, इस वजह से जो उन्होंने इक्तिसाब किया, कसब किया झुठलाने की वजह से उन्होंने कमाया, अज़ाब वो या कमाया उन्होंने, पहली सूरत में वो कमाते न्यामात, बरकात, न्यामात, न्यामतें, आसमान से भी उनको न्यामतें उन पर नाजिल होती और ज़मीन में से भी, यानी अच्छी खासी पैदावार भी होती है आसमान से, बहुत रहमत के बारिशें पैदा हो जाती हैं और उनको ज़मीन से पैदावार, ज़रातें, उनकी फल फूल जाती, एक आयत, गोया इंसान के अपने हाथ में है, वो क्या करेगा, अपने हाथ में उसके, ईमान लाएगा, परहेजगारी से काम लेगा तो बरकतें मिल जाएंगी, और झुठलाएगा पैगंबरों को झुठलाएगा, अल्लाह की बात नहीं मानेगा, कुफर करेगा, तो फिर फ़ाख़ज़नाहुम, हमने उनको पकड़ लिया, यानी अज़ाब उन पर आ जाएगा, ये एक आयत। दूसरी आयत, वमा कुन्ना, हम नहीं होते हैं मोहलिकी हला करने वाले, मोहलिकी, हम हला करने वाले नहीं होते हैं, अल कुरा, किसको हला करने वाले, एक बस्ती को हला करने वाले हम नहीं हैं, इल्ला मगर ये कि जब वह अहलुहा, जब उस बस्ती के रहने वाले, इल्ला व अहलुहा ज़ालिमून, जब वो ज़ालिम बनते हैं, एक दूसरे पे ज़ुल्म करते हैं, उसका मतलब है अपने ऊपर भी ज़ुल्म करते हैं। ये सूरह कसस, आल कसस की 59, इस आयत का उल्टा नंबर 59th वर्स, वो 95, ये 59। वमा कुन्ना मुहलिकी अल कुरा, मुहलिकिल कुरा, इल्ला व अहलुहा ज़ालिमून, अगर ऐसा नहीं होता हम उन पे हलाकत मुकद्दर नहीं करते, उनको हलाक नहीं करते, तो यही वो मुकाम है, यही जो अहले जबर है उनसे चूक हो गई, अहले जबर से गलती बस यही हो गई, अहले जबर जो है, अहले जबर को यही, इसी जो हमने इन चार आयतों में बयान किया, यही उनको समझने में भूल चूक हो गई, अहले जबर की चूक यानी भूल, अहले जबर की भूल चूक यही हो गई, और उन्होंने क्या समझा, उन्होंने समझा कि कज़ा व क़दर दलील बनाया, कज़ा व क़दर को उन्होंने दलील बनाया,
लेकिन भूल क्या गए, चूक क्या हुई कि ये जो है ये मुस्तलजिम जाबर, मुस्तलजिम जाबर, मुस्तबल जाबर कब होता, जब ये दो बातें कजा और कदर इंसान के इरादो इख्तियार, इरादो इख्तियार, असल में इंसान का इरादो इख्तियार है, यहाँ भी इरादो इख्तियार ये है या ये, और यहाँ भी ये चीज़ जुल्म करना, ये बन जाती है, ये वजह बन जाती है, लेकिन उन्हें इस इरादो इख्तियार का जानशीन उन्हें समझा, जानशीन उन्हें किस चीज़ को समझा, कज़ा व कदर को, कज़ा व कदर को इस जगह लगा दिया, किस जगह, यहाँ ये और यहाँ ये इंसान के साथ ताल्लुक़ रखता था, इंसान के एक काम के साथ, फ़ैल के साथ ताल्लुक़ रखता था दोनों आयतों में, तो लेकिन उन्होंने क्या समझा, उन्होंने समझा कि ये कज़ा व कदर इस जगह इनके बदले ये है, इरादो इख्तियार के बदले, और इसलिए मुस्तलजिम जाबर अहले जाबर, ये इनसे भूल चूक हो गई और नतीजे निकले, इन्होंने नतीजे गलत निकाले, और अब तक वो इसरार का ये नहीं यही है, ऐसा है जो कुछ है अल्लाह की तरफ से, आप समझे ना, जो कुछ है इंसान में फलाह है तो अल्लाह की तरफ से, फलाह कामरामनी कामयाबी अल्लाह की तरफ से, नाकामी अल्लाह की तरफ से, नामुरादी अल्लाह की तरफ से, ये नहीं समझे कि नहीं ये असल में उसके अपने अख्तियार में है, ऐसा उन्होंने नहीं समझा, तो नतीजे गलत निकले। और फिर हम आगे आएंगे एक और बात पर, और वो ये है कि शियों के अकायद, नंबर एक ये कि बदा, बदा का अकीदा क्या है और इसके साथ वो ताल्लुक रखता है, और नंबर दो ये कि दुआ, अदुआउ सिलाहुल मोमिन, हालांकि हमारे अहले जबर भी दुआ मांगते हैं, अगर उनसे पूछे दुआ क्यों मांगते हैं आप, उनके पास जवाब नहीं होगा, अगर वो कहेंगे अल्लाह से कुछ मांगते हैं हम, उसका मतलब है पहले नहीं था अब होगा, लेकिन किससे होगा, दुआ से होगा, गोया इंसान की दुआ वजह बन जाएगी, अल्लाह खुद ब खुद वहाँ से नहीं देगा, तो उनका जो तरीका सोचने का है उसका बातिल होना साबित हो जाएगा। तो ये दो चीज़ें इंशाल्लाह आइंदा दर्स में, वालहम्दुलिल्लाह अव्वल व आखिर व ज़ाहिर व बातिन।